हेलो माय डियर फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, दिस इज़ अ वीडियो रिलेटेड अबाउट फार्माकोलॉजी एंड टॉक्सिकोलॉजी सब्जेक्ट, प्रैक्टिकल नंबर 10 फॉर डी फार्मासी सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स. सो दिस इज़ अ वीडियो हेल्पफुल टू अंडरस्टैंड द कंसेप्ट बिहाइंड दिस प्रैक्टिकल एंड प्रैक्टिकल डेमोस्ट्रेशन. सो टाइटल इज दैट टू इंटरप्रेट द ग्राफ बाय ऑब्जर्विंग द इफेक्ट ऑफ एसिटिलकोलीन ऑन आइसोलेटेड रेक्टस एब्डोमिनस मसल्स ऑफ ए फ्रॉग बाय यूजिंग द सीडी ऑफ एमएसबीटी. एम इज दैट टू स्टडी द इफेक्ट ऑफ एसिटिलकोलीन ऑन रेक्टस एब्डोमिनस मसल्स ऑफ फ्रॉग. जो हमें जो भी एम दिया है वो एसिटिलकोलीन का इफेक्ट देखना है हमें, जो भी रेक्टस एब्डोमिनस मसल है फ्रॉग के, राइट तो उस पर हमारा जो भी एसिटिलकोलीन क्या इफेक्ट करता है वो देखना है. यहाँ पे ऑब्जेक्टिव है टू नो दैट द रेक्टस एब्डोमिनस इज द स्केलेटल मसल. जहाँ रेक्टस एब्डोमिनस मसल है स्केलेटल मसल होते हैं फ्रॉग के मूवमेंट करने के लिए. देन टू लोकेट द रेक्टस एब्डोमिनस ऑन एब्डोमिनल वॉल ऑफ फ्रॉग. जो भी एब्डोमिनल वॉल है फ्रॉग की तो वहाँ पे रेक्टस एब्डोमिनस मसल प्रेजेंट रहते हैं. टू ऑब्जर्व एंड अंडरस्टैंड द रेक्टस एब्डोमिनस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर कॉम्प्रेशन ऑफ एब्डोमिनल ऑर्गन्स एंड द फ्लेक्स द वर्टेब्रल कॉलम इन लंबर रीजन. So to understand that acetylcholine is responsible for contraction on rectus abdominis. Now we will see actual. So here is that animal frog, physiological solution, frog ringer solution, drug acetylcholine 1 mg per ml, and instrument as it is sharing rotating drums. Then student organ bath, yeah, we have student organ bath lena hai, rectus abdominis ki activate dekhne ke liye, aeration tube, aerator, frontal writing lever, stand, cramps and plasticine wax. Now we will see here the theory behind experiment. Now you are look out at the screen. यहाँ पे आपको skeletal जो भी muscles है वहाँ पे आपकी figure दी है, like muscle fiber, myofibrils, neuromuscular junction. So rectus abdominis muscles of frog is a skeletal muscle. जो भी abdominal muscle होती है frog की उसे हम skeletal muscle कहते हैं. उसके जो भी skeletal muscle है उसके frog के, right? तो उसे abdominal muscle कहते हैं. तो skeletal muscle function to move the bones of the skeleton and thereby regulate the movement of the body. Skeletal muscle का काम ही होता है, function ही होता है कि जो भी bones होते हैं body के, right? तो उसके movement करना, उसकी movement जो है वो regulate करना, right? So इस तरह से abdominal muscle movement के लिए वहाँ पे काम आते हैं frog के लिए. Skeletal muscle tissue are also known as a striated muscle. Striated muscle क्यों कहा जाता है? वहाँ पे bands होते हैं, उसपे striation होते हैं, special mark on the surface of these muscles, right? So that's why it is called as a striated muscle. So skeletal muscle are the voluntary type and are controlled by nerve cells, right? Voluntary, so ऐच्छिक होते हैं जो मन से कर सकते हैं हम, right? Voluntary muscles, जब भी movement करनी हो तो तब कर सकते हैं with the control of nerve cells, right? So muscle tissue have a special property like excitability, contractility, extensibility and elasticity. जहाँ जो भी skeletal muscle होते हैं उनकी एक खुद की property होती है, वो excitable रहते हैं, right? Contractility contract भी होते हैं, extensive भी होते हैं and उसकी elasticity power भी रहती है because it helps to the movement of the body. So that's why these all properties which help to the movement of body with the help of these skeletal muscles. Now we will see. So what is exact happen behind during the skeletal muscle movement? So physiological contact between somatic nerve cell and skeletal muscle is called neuromuscular junction. जहाँ neuromuscular junction किसे कहा जाता है? यहाँ पे आपको clear cut title दिया है, neuromuscular junction, यानी कि nerve fibers and muscular जो भी है मसल जो है तो उनके बीच में का जो भी जंक्शन है उसे हम न्यूरोमस्कुलर जंक्शन कहते हैं, राइट. सो यहाँ पे देखा जाए तो जो भी एब्डोमिनस मसल है स्केलेटल मसल कहा जाता है उसे, राइट. जो भी स्टमक के साइड में होता है फ्रॉग के, तो हम वहाँ पे कह सकते हैं कि जो भी नर्व फाइबर्स अटैच होते हैं उस मसल को, राइट, एट द लेवल ऑफ देयर टिश्यू, राइट. सो उनके कॉन्टेक्ट जो रहता है नर्व एंडिंग एंड मसल, तो उनके बीच में का जो कांटेक्ट रहता है उसे हमें न्यूरोमस्कुलर जंक्शन कहते हैं. तो आप उसके नाम से भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि व्हाट इज न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, राइट. न्यूरॉन एंड प्लस मसल उनके बीच में जो जंक्शन होता है उसे न्यूरोमस्कुलर जंक्शन है. सो एट दिस सिनेप्टिक जंक्शन एसिटिलकोलीन रिलीज फ्रॉम द एंड प्लेट ऑफ सोमैटिक नर्व सेल. तो जो भी एसिटिलकोलीन हमने इसके पहले प्रैक्टिकल में देखा था कि नर्व एंड से वो क्या होता है, एसिटिलकोलीन सीक्रेट होता है, राइट. सीक्रेट होने के बाद वो एक्ट ऑन दैट इफेक्टर सेल्स, इफेक्टर सेल्स यानी कि यहाँ पे स्केलेटल मसल है, राइट.
So acetylcholine is natural neurotransmitter at neuromuscular junction. जो भी न्यूरोमस्कुलर जंक्शन है वहाँ पे एज नेचुरल न्यूरोट्रांसमिटर सीक्रेट होता है. आफ्टर इट्स रिलीज इट इंटरैक्ट्स विद द निकोटिनिक रिसेप्टर ऑफ स्केलेटल. जो स्केलेटल मसल पे निकोटिनिक रिसेप्टर रहते हैं उस पर वो एक्ट होता है. सो दिस इंटरेक्शन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर मसल कॉन्ट्रेक्शन. सो इस वजह से मसल क्या होती है, कॉन्ट्रैक्ट होती है. आप देख सकते हैं यहाँ पे फिगर पे एक्शन पोटेंशियल जनरेट हो रहा है. राइट, सो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से कैल्शियम आयन रिलीज हो रहे हैं. राइट, सो ड्यू टू दिस रिलीज ऑफ कैल्शियम आयन तो वो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम को एक्टिवेट करता है. कैल्शियम आयन एक्सेस जो इंक्रीज हुए तो कैल्शियम आयन सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम को इंक्रीज रिलीज होते हैं एंड इट्स चेंजेस द एक्शन पोटेंशियल बिटवीन द नर्व फाइबर्स एंड द इफेक्टर सेल लाइक मसल की जो भी सरफेस है उस पर न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में. राइट, सो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन से आप देख सकते हैं यहाँ पे न्यूरोमस्कुलर जंक्शन से यहाँ पे एसिटाइलकोलाइन रिलीज होता है एंड इट एक्ट ऑन द निकोटिनिक रिसेप्टर. राइट, सो वहां से आपको कॉन्ट्रैक्शन प्रोड्यूस होता है. राइट, नाउ एसिटाइलकोलाइन आफ्टर इंटेंसिंग और इंटरेक्टिंग विद द निकोटिनिक रिसेप्टर induce the change in membrane potential and induce influx of sodium and calcium inside the cell. This leads to muscle contraction. So, आप यहाँ पे देख सकते कि acetylcholine जब interact होता है muscle nicotinic receptor के साथ, हम इससे पहले भी देखें कि nicotinic receptor उस act होता है जो भी skeletal muscle है उस वहाँ पे nicotinic receptor होते हैं, उस nicotinic receptor पे acetylcholine act होता है. एंड इंड्यूस द चेंजेस इन मेम्ब्रेन पोटेंशियल और मेम्ब्रेन पोटेंशियल वो चेंज होता है. हमने इससे पहले भी डिनोट किया कि मेम्ब्रेन पोटेंशियल कब चेंज होता है कि एक्स्ट्रा सेलुलर एंड इंट्रा सेलुलर में जो भी आयन है वो एक्सचेंज होते हैं. यहाँ पे सोडियम एंड कैल्शियम इन साइड द सेल, जी हाँ, सोडियम एंड कैल्शियम इन साइड द सेल आ रहे हैं. सो दिस लीड्स टू मसल कॉन्ट्रैक्शन. सो इससे मसल कॉन्ट्रैक्ट होते हैं. सो दिस इज द एक्चुअल थिंग्स बिहाइंड द दिस एक्सपेरिमेंट. एसिटाइलकोलाइन क्या करता है कि इन्फ्लुएंस करता है, एक्शन पोटेंशियल जनरेट करता है, मेम्ब्रेन पोटेंशियल चेंज करता है ड्यू टू इन्फ्लक्स ऑफ सोडियम एंड कैल्शियम आयन इन साइड द सेल एंड देन मसल कॉन्ट्रैक्ट होते हैं. सो यहाँ पे देख सकते हैं हम असेंबली. सो दिस इज द ऑर्गन बाथ. ऑर्गन बाथ की जरूरत पड़ती है. यहाँ पे हीटर दिया हुआ है. जो भी बॉडी टेम्परेचर होता है उस बॉडी टेम्परेचर के हिसाब से हम वो टेम्परेचर मेंटेन करेंगे वाटर का. राइट, यहाँ पे बाकी की जो असेंबली है आप देख सकते हैं. राइट, फ्रंटल राइटिंग रिवल यहाँ पे यूज कर सकते हैं हम. राइट, लीवर के अलग अलग टाइप रहते हैं. राइट, स्टर्लिंग हार्ट लीवर हमने जो भी नॉर्मल ग्राफ्ट था एसिटाइलकोलाइन के लिए कैल्शियम के लिए वहाँ पे यूज किया था. राइट, देन रेक्टस एब्डोमिनल मसल में हम ये फ्रंटल राइटिंग यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी पोर्सलिन वैक्स यहाँ पे लोड मेंटेन करने के लिए लगाया है. नाउ हेयर इज दैट थ्रेड एट टाइट टू द वन एंड ऑफ मसल. जो भी मसल है रेक्टस एब्डोमिनल मसल उसको टाइट किया है. यहाँ पे एक ट्यूब होती है उसमें परफ्यूजन फ्लूइड होता है. परफ्यूजन रिंगल सॉल्यूशन होता है. राइट, जो कि फिजियोलॉजिकल सॉल्यूशन कहा जाता है उसका जो एनवायरमेंट मेंटेन करने के लिए रेक्टस एब्डोमिनल मसल का वो वहाँ पे प्लेस की जाती है एंड अनदर एंड ऑफ मसल टाइटिंग विद दिस ट्यूब्स. सो यहाँ पे देख सकते कि एरेटर लगाए हैं. राइट, सो एरेटर टू प्रोवाइड द ऑक्सीजन टू द रेक्टस एब्डोमिनल मसल. जहाँ यहाँ पे एरेटर ट्यूब है. सो इस तरह से कुछ ये असेंबली है. तो इसे हम ऑर्गन बाथ कहते हैं. वहाँ पे टेम्परेचर मेंटेन किया जाता है. सो यहाँ पे देख सकते हैं अगर उसकी मूवमेंट होती है आफ्टर एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ड्रग तो यहाँ पे उसका रिजल्ट. सो दिस इज द फ्रंटल राइटिंग लीवर एंड यहाँ पे देख सकते हैं कि पोर्सलिन वैक्स जो है पोर्सलिन वैक्स जो भी लोड मेंटेन करने के लिए फ्रंटल राइटिंग लीवर का वो ऐड किया जाता है. आप यहाँ पे देख सकते हैं एरेटर ट्यूब में हमारी मसल प्लेस की है. राइट, सो यहाँ पे जैसे जैसे मसल की मूवमेंट होती है विद द हेल्प ऑफ फ्रंटल राइटिंग लीवर वी कैन रिकॉर्ड द ग्राफ. हम ग्राफ रिकॉर्ड कर सकते हैं यहाँ पे. सो पहले तो हमें नॉर्मल जो एक्टिविटी है ग्राफ है वो देखना है क्या होता है. सो यहाँ पे आप ऑब्जर्व कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ दिस वीडियो.
आप देख सकते हैं वहाँ पे जैसे जैसे मूवमेंट होंगी मसल्स की तो वैसे वो ग्राफ और रिकॉर्ड होने वाले। नाउ वी विल सी तो आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हैं डिसेक्शन ऑफ एब्डोमिनल मसल। एब्डोमिनल मसल का डिसेक्शन कैसे होता है हम विद द हेल्प ऑफ दिस सीडी बेस्ड डेमोन्स्ट्रेशन वीडियो से देखने वाले हैं। यहाँ पे एक फ्रॉग लिया है विच इज होल्ड इन हैंड राइट विद द हेल्प ऑफ पिथिंग नीडल। पिथिंग नीडल होती है राइट जो भी पॉइंटेड ऐसा एक इंस्ट्रूमेंट होता है राइट ग्रूज होता है उसपे सो उससे हम पिथ करते हैं राइट कनेक्शन जो है स्पाइनल कॉर्ड का एंड ब्रेन का वो ब्रेक कर देते हैं यानी कि उसका सेंसेशन लॉस होता है। तो हम चेक करते हैं विद द हेल्प ऑफ पॉइंटेड नीडल से चेक करते हैं कि उसका सेंसेशन है या नहीं कनेक्शन टूटा है कि नहीं है पिथिंग बराबर हुई है। पिथिंग यानी कि विद द हेल्प ऑफ पिथिंग नीडल हम स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन का उसका कनेक्शन आप देख सकते हैं अभी उसको स्टमक साइड पे प्लेस किया है राइट। सो एब्डोमिनल मसल जो है वो हमें डिसेक करनी है तो एब्डोमिनल मसल जो है वो स्टमक के साइड में रहती है फ्रॉक की तो हमने ऊपर का जो भी स्किन है वो आउटर स्किन कट कर ली है एट विद द हेल्प ऑफ सीजर। नाउ यू आर ऑब्जर्व दैट जो भी रेड स्क्वायर में दिख रहे रेक्टस एब्डोमिनल मसल उसे कहा जाता है रेक्टस एब्डोमिनल मसल ऑफ फ्रॉक जो कि मूवमेंट के लिए काम आती है तो हम वो कट करने वाले हैं अभी विद द हेल्प ऑफ सीजर। सो दिस पोर्शन विल बी कट एंड विल यूज फॉर द एक्सपेरिमेंटेड पर्पज। सो इस तरह से हम कट करेंगे उसको। सो दिस इज द डिसेक्शन मेथड ऑफ विल गिव द मसल एब्डोमिनस मसल। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कैसे मसल हमने सेपरेट किए हैं राइट। सो इस तरह से मसल हम सेपरेट करेंगे उसे कट कर लेंगे सेक्शन में विद हेल्प ऑफ नीडल थ्रेड हम उसमें ऑलरेडी ओके दोनों तरफ से थ्रेड टाइट कर लिया है। एक जो थ्रेड है ऑक्सीजन ट्यूब के लिए बाइंड कर लिए हैं और दूसरा जो थ्रेड है विद हेल्प ऑफ सिम्स जो भी फ्रंटिंग लाइटिंग लीवर है तो उसको अटैच करेंगे ताकि हमारी जो भी उसकी एक्टिविटी हो मेंटेन रिकॉर्ड कर सके हम स्टर्लिंग सेरिंगटन रोटेटिंग ड्रम पे। नाउ हियर इज दैट हमने पहले भी डिस्कस किया है कि ये जो रेक्टस एब्डोमिनल मसल है वो प्लेस करने ऑक्सीजन ट्यूब में ऑक्सीजन प्रोवाइड किया जाता है। नाउ आफ्टर दैट वी विल सी द इफेक्ट ऑफ दिस मसल। सो दिस इज द डिसेक्शन ऑफ यहाँ पे देख सकते हैं आप कि ये जो है पोस्लिन वैक्स जो लगा है वेट मेंटेन करने के लिए एक यहाँ पे और एक यहाँ पे लगा है। यहाँ पे फ्रंटल लाइटिंग फेवर है यहाँ पे ऑक्सीजन ट्यूब है यहाँ पे आप क्लियरली कट देख सकते हैं कि कैसे हमने प्लेस किया है एब्डोमिनस मसल को ऑक्सीजन ट्यूब में। सो यहाँ पे हम उसका इफेक्ट देखने वाले हैं। यहाँ पे देख सकते हैं नॉर्मल इफेक्ट हमने लेना है राइट नॉर्मल इफेक्ट आफ्टर ऑब्जर्विंग द नॉर्मल इफेक्ट। सो कुछ इस तरह से वो नॉर्मल इफेक्ट दिखने वाला है जो भी एब्डोमस रेक्टस मसल का रेक्टस एब्डोमिनल मसल जो है उसकी एक्टिविटी कुछ इस तरह से ग्राफ आता है राइट। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं देख सकते हैं कि कैसे ग्राफ आता है विद द हेल्प ऑफ दिस ग्राफिकल प्रेजेंटेशन। सो इफेक्ट ऑफ एसिटिल्कोलिन ऑन रेक्टस एब्डोमिनल मसल जैसे जैसे कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाया गया है तो वैसे वैसे फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन जो है वो बढ़ गया है उसका राइट एसिटिल्कोलिन का राइट एसिटिल्कोलिन की जो भी है तो वो सो विद द हेल्प ऑफ दिस ग्राफ हम कह सकते हैं जैसे जैसे कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता है वैसे कॉन्ट्रैक्शन वो बढ़ता है कॉन्ट्रैक्शन उसका बढ़ता है तो अनेबल टू रिलैक्स अगेन मसल को रिलैक्स होने नहीं देता। सो विद हेल्प ऑफ दिस ग्राफ वी कैन ऑब्जर्व। सो आप देख सकते हैं यहाँ पे कैन वी ऑब्जर्व ऑन द बेस ऑफ दिस ग्राफ
we can say that. So कैल्शियम आयन जो है एसिटाइलकोलाइन जो है तो वो कुछ इस तरह से इफेक्ट दिखाता है. तो कोलिनर्जिक लाइक एसिटाइलकोलाइन ड्रग्स इंक्रीज द स्पाज्मोटिक एक्शन. कोलिनर्जिक ड्रग जो है वो स्पाज्मोटिक एक्शन इंक्रीज करते हैं. कोलिनर्जिक इंक्रीज द स्पाज्मोटिक एक्शन. सो इफेक्ट ऑफ एसिटाइलकोलाइन ऑन रेक्टस एब्डोमस मसल्स ऑफ फ्रॉग. नाउ ऑब्जर्व द टेबल हेयर. 1 ml कॉन्सेंट्रेशन अगर इंसर्ट किया जाए तो इस तरह से उसकी पीक दिखाई देगा. आफ्टर 2 ml उसकी जो हाइट है कॉन्ट्रेक्शन ऑफ रिस्पॉन्स जो है तो इस कुछ तरह से 16 ml का दिखाई देगा. उसकी पीक हाइट मेजर करनी है देन 19 ml देन 4 ml देने के बाद 20 ml. सो जैसे जैसे कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता है तो वैसे वैसे कॉन्ट्रेक्शन जो है एब्डोमिनल मसल का वो इंक्रीज होता है विद द हेल्प ऑफ एसिटाइलकोलाइन. एसिटाइलकोलाइन उसका कॉन्ट्रेक्शन बढ़ा देता है. सो अकॉर्डिंग टू वो मेजर द पीक हाइट. सो वहाँ पे हम कह सकते हैं कि कॉन्ट्रेक्शन बढ़ रहा है राइट. सो इन एनेबल टू रिलैक्स रैपिडली. सो एसिटाइलकोलाइन शोज द निकोटिनिक एक्शन एट रेनोवास्कुलर जंक्शन ऑफ स्केलेटल मसल एंड द कॉन्ट्रेक्शन ऑफ मसल इज अचीव बाय ट्रिगरिंग द मसल एक्शन पोटेंशियल. सो एसिटाइलकोलाइन ऑल्सो इंक्रीज द स्पाज्मेटिक एक्शन ऑफ रेक्टस एब्डोमिनस मसल. सो आप कह सकते हैं कि एसिटाइलकोलाइन इंक्रीज करता है स्पाज्मेटिक एक्शन ऑफ रेक्टस एब्डोमिनस. सो थैंक यू वन एंड ऑल मस्ट वॉच दिस वीडियो एंड सॉल्व द क्वेश्चंस रिगार्डिंग अबाउट दिस प्रैक्टिकल. सो सर्कुलेट मैक्सिमम टुवर्ड्स द योर फ्रेंड्स द स्टूडेंट्स. सो इट्स हेल्पफुल फॉर डी फार्मेसी सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स. सो थैंक यू वन एंड ऑल.